ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ, ਵੈਲਕਮ ਵਿਦ ਅ ਨਿਊ ਵੀਡੀਓ। ਇੱਕ ਹੋਰ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਨਾਲ, ਨਵੇਂ ਦਿਨ ਦੇ ਨਾਲ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਆਪਣੇ ਯੂਟਿਊਬ ਚੈਨਲ ਦੇ ਉੱਤੇ। ਅਤੇ ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਹੈਗੇ ਹਾਂ ਅਗੇਨ, ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਵਰਸਾ ਦੀ ਸੀਰੀਜ਼ ਚੱਲ ਰਹੀ ਆ, ਅਤੇ ਅੱਜ ਫਿਰ ਮੈਂ ਹੈਗਾ ਵਰਸਾ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਵਰਸਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਭ ਤੋਂ ਫੇਮਸ ਪਲੇਸ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਆ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਪੈਲਸ ਆਫ ਕਲਚਰ ਐਂਡ ਸਾਇੰਸ, ਜਿਹਦਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਾਫੀ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖੀ ਹੋਣੀ ਹੈ, ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਵੱਡੀ ਸਾਰੀ ਬਿਲਡਿੰਗ ਹੈ। ਔਰ ਸੈਕਿੰਡ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਉਹ ਹੈਗਾ ਜੀ ਵਜ਼ਿੰਕੀ ਪਾਰਕ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ ਆਪਾਂ ਐਟ ਟਾਈਮ ਹੁਣ ਪ੍ਰੈਜੈਂਟ ਹੈਗੇ ਹਾਂ। ਮੈਂ ਇਸ ਟਾਈਮ ਹੈਗਾ ਜੀ ਵਜ਼ਿੰਕੀ ਪਾਰਕ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਇਹਨੂੰ ਲਜ਼ਿੰਕੀ ਪਾਰਕ ਵੀ ਬੋਲਦੇ ਆ, ਵਜ਼ਿੰਕੀ ਵੀ ਬੋਲਦੇ ਆ, ਮਤਲਬ ਪੋਲਿਸ਼ ਲਿਖਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਔਰ ਬੋਲਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਫਰਕ ਹੈ। ਅਤੇ ਚਲੋ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਫਿਰ ਸਟਾਰਟਿੰਗ, ਘੁੰਮਦੇ ਹਾਂ ਲਜ਼ਿੰਕੀ ਪਾਰਕ, ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਫੈਕਟ ਕੀ ਨੇ, ਕੀ ਹਿਸਾਬ ਕਿਤਾਬ ਹੈ, ਕਦੋਂ ਬਣਿਆ ਸੀ ਔਰ ਕਿੰਨਾ ਵੱਡਾ ਆ। ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕੀ ਇਹਦੀ ਖਾਸੀਅਤ ਆ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਆਪਾਂ ਲਜ਼ਿੰਕੀ ਗਾਰਡਨ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ, ਲਜ਼ਿੰਕੀ ਪਾਰਕ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਆ, ਇਹ ਵਰਸਾ ਸਿਟੀ ਦੀ ਜੇ ਲੋਕੇਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੱਲ ਕਰੀਏ, ਲੋਕੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਵਰਸਾ ਸਿਟੀ ਹੈਗੀ ਆ ਉਹਦੇ ਬਿਲਕੁਲ ਸੈਂਟਰ ਦੇ ਲਾਗੇ ਪੈਂਦਾ। ਔਰ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਪਾਰਕ ਹੈ, ਇਹ ਵਰਸਾ ਸਿਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਪਾਰਕ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਕਿ 76 ਹੈਕਟੇਅਰ ਏਕੜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਆ ਉਹ ਫੈਲਿਆ ਹੋਇਆ। ਇਹਨੂੰ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਗੂਗਲ 'ਤੇ ਵੀ ਸਰਚ ਕਰੋਗੇ ਨਾ ਤਾਂ ਇਹਦੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਸੈਕਸ਼ਨ ਜਿਹੜੇ ਆ ਦਿਖਾਉਂਦਾ ਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਸਟੈਚੂ ਵਗੈਰਾ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਆ, ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਬਣਾਇਆ ਹੋਇਆ ਸਿਸਟਮ ਹੈ ਨਾ, ਅਤੇ ਉਸ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਪਾਰਕ ਜਿਹੜਾ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ, ਇਹ ਬਣਾਇਆ ਗਿਆ ਸੀਗਾ ਇੱਥੋਂ ਦੇ ਰਾਜੇ ਵੱਲੋਂ ਓਲਡ ਟਾਈਮ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਅਤੇ 1918 ਦੇ ਵਿੱਚ, 1918 ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਹੁਣ ਤੱਕ ਇਹ ਔਲ ਮਤਲਬ ਸਾਰੇ ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਖੁੱਲ੍ਹਾ ਰਹਿੰਦਾ ਆ ਲੋਕਾਂ ਵਾਸਤੇ। ਔਰ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਆ ਇੱਥੇ ਜਿਹੜੇ ਟੂਰਿਸਟ ਆਉਂਦੇ ਆ ਉਹ ਇੱਥੇ ਘੁੰਮਣ ਫਿਰਨ ਵਾਸਤੇ ਆਉਂਦੇ ਆ, ਦੇਖਦੇ ਆ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ। ਇੱਥੇ ਜਿਹੜੇ ਟੂਰਿਸਟ ਦੇ ਗਰੁੱਪਸ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹ ਆਏ ਹੀ ਰਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿਸੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਕੰਟਰੀ ਤੋਂ, ਅਤੇ ਆਪਣਾ ਗਾਈਡ ਵਗੈਰਾ ਲੈ ਕੇ ਇੱਥੋਂ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਫਰੀ ਆਫ ਕੋਸਟ ਮਿਲਦਾ ਹੈ, ਇੱਥੇ ਫਰੀ ਆਫ ਕੋਸਟ ਵੀ ਮਿਲਦਾ। ਮਤਲਬ ਕੁਛ ਕੰਪਨੀਆਂ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਬਣਾਏ ਹੋਏ ਆ ਕਿ ਉਹ ਪੈਸੇ ਵੀ ਚਾਰਜ ਕਰਦੇ ਆ। ਇਹ ਹੈਗਾ ਰੋਇਲ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਪੈਲਸ ਮਿਊਜ਼ੀਅਮ, ਸੋਰੀ ਰੋਇਲ ਮਿਊਜ਼ੀਅਮ। ਅਤੇ ਪਰਸਨਲ ਗਾਰਡਨ ਇਹ ਰਾਜਿਆਂ ਦਾ ਉਸ ਟਾਈਮ ਦਾ, ਕਿ ਜਿਹਨੂੰ ਹੁਣ ਇੱਕ ਪਬਲਿਕ ਪਾਰਕ ਦੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਵਰਤਿਆ ਜਾਂਦਾ। ਤੁਸੀਂ ਵਿਊ ਚੈੱਕ ਕਰੋ ਕਿੱਡਾ ਘੈਂਟਾ। ਆਹ ਹੁਣ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਕਿਸ਼ਤੀਆਂ ਜਿਹੀਆਂ ਰੱਖੀਆਂ ਆ, ਪਹਿਲਾਂ ਨਹੀਂ ਸੀ ਹੈਗੀਆਂ, ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਆਇਆ ਸੀਗਾ, ਅਤੇ ਪਰ ਉਦੋਂ ਠੰਡ ਦਾ ਟਾਈਮ ਸੀ, ਜਦੋਂ ਸਰਦੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਪੂਰੀ ਲੇਕ ਜਿਹੜੀ ਉਦੋਂ ਜੰਮ ਜਾਂਦੀ ਆ, ਇੱਥੇ ਬਰਫ਼ ਜੰਮ ਜਾਂਦੀ ਆ, ਅਤੇ ਉਦੋਂ ਨਹੀਂ ਸੀਗੀਆਂ ਕਿਸ਼ਤੀਆਂ ਵਗੈਰਾ। ਇਸ ਪਾਰਕ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਮਤਲਬ ਹੁਣ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਐਕਟੀਵਿਟੀ ਇੱਥੇ ਹੁੰਦੀ ਰਹਿੰਦੀ ਆ, ਜਿਹੜਾ ਪਬਲਿਕ ਪਾਰਕ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਬਣਾ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਅਤੇ ਇਸ ਪਾਰਕ ਨੂੰ ਹੁਣ ਯਾਨੀ ਕਿ ਮੋਰ ਅਤੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਆਪਣੀਆਂ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਉਹਨੂੰ ਗਲੇਰੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੋਗੀਆਂ ਸਕੁਅਰਲਸ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਘਰ ਵੀ ਇਹਨੂੰ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਥੇ ਮੋਰ ਕਬੂਤਰ ਅਤੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਗਲਹਿਰੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਗਾਲੜ ਕਹਿੰਦੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ, ਪੰਜਾਬੀ ਭੁੱਲ ਗਈ ਯਾਰ, ਹੱਦ ਹੋ ਗਈ ਆ, ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਘਰ ਵੀ ਇਹਨੂੰ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ। ਦੇਖੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਵਾਂ, ਇਹ ਮੋਰ ਵੀ ਬੈਠਾ ਆ, ਆਹ ਦੇਖੋ ਇਹ ਆ ਬੈਠਾ ਮੋਰ। ਇਹ ਇੱਕ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਹਿਸਟਰੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਸਾਂਭ ਕੇ ਰੱਖੀ ਹੋਈ ਆ। ਇੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਇਮੈਜਿਨ ਨਹੀਂ ਕਰੋਗੇ ਪਾਰਕ, ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਨਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਪਾਰਕ ਹੋਊਗਾ
जिथे एंशियंट टाइम दे विच मतलब उदों दे टाइम दे इन्हां दे कोल पार्क भी सॉरी थिएटर भी हैगे आ ते रेस्टोरेंट वगैरह हैगे आ ते स्टैचू और जिथे ओह एक बनाया हुआ इन्होंने मतलब जिन्हें की कहें यार जिथे के जिदा एक स्कूल टाइप ठीक है जिथे उदों ने राजे महाराजा ने जोड़े बच्चे थे उतो लैंग्वेज सीखते थे चाइनीज़ दे विच बनाया हुआ जिदा चाइना का स्ट्रक्चर नहीं होंगे बिल्डिंग का उदा ने बनाया हुआ आप उधर ही चलते हैं फिर दिखाने हैं अज के टाइम जो तुम इतने आने ना तू इतने इन्नी ज़्यादा रौनक मिलेगी ना मतलब कोई ना कोई ग्रुप स्टूडेंट का लगा लो स्कूल के बच्चों का लगा लो या टूरिस्ट का फिर इतने आते ही रेंगे उन्होंने ग्रुप तो आए ही होंगे अपना जी लेक जी बनाई हुई है ये मच्छियां घूमदिया फिर शायद कैमरे देखद नहीं होनी बट मच्छियां फिर बहुत वधिया जी जगह यह बनाई हुई आ पंछी जानवर नॉर्मल जड़े इतने थोड़ा इस पार्क के देखने आम तौर पर जोड़े वो मिल जाते हैं आ चिड़िया की जो गल करिए देखो अपने पंजाब कदों दिया खत्म हुई चिड़िया ये मोर तो हम चलो देखते हैं पर बहुत घट है ना आ चिड़िया अपने पंजाब बहुत खत्म हो गई देखद ही नहीं है बट इतने है चलो चलते हैं फिर पार्क घूमते हैं तो हम पार्क के आप चलते हैं दूजे पासे इधर के मोर रेंदे कहने काटो याद आ गया काटो गलहरी जिन्हों काटो कहते हैं ना पंजाबी दे मतलब इतने नॉर्मल दिख जाएँ और मोर वगैरह हो गए कबूतर हो गए इन्ने फ्रेंडली ने कि डरते ही है नहीं लोगों के कोल ही फिर जाने क्योंकि उन्होंने डेली की आदत पै गई उन्होंने पता आ कि इन्होंने कड़ा कुछ कहना फोटो ही खिंचनिया सैलीब्रिटी बने हुए हैं ठीक है ना तो ही देखो कि इन्नी वधिया इन्नी वड्डी पार्क 76 हेक्टेयर के एकड़ के जड़ी फैली हुई है वर्सा सिटी के सेंटर के और सिटी नू अगर तुम देखते हैं तो देखो कि मॉडर्न सिटी है बट इन्होंने अपना कल्चर जोड़ा उस पूरा प्रॉपर तरीके सामभ के रखा स्टैचू की कला की कहना चाहता इतने फिर दिया काटो रेड रेड स्टैचू का मतलब तो नहीं पता पर देखने सोहना बहुत लग रहा है उधर चलते हैं उधर मोर फिरते हैं चलो उधर मोर दिखाइए पार्क के बगिया में नाचे आके मोर इदा एक गाना भी सी ना पता नहीं हिंदी मूवी के गाने से इदा याद देखो वह फिरद मोर तो कबूतर कट्ठे ही डरते नहीं है नेड़े नेड़े आई जाना वेखो गौर ना तुम आओ कि कि नेड़े है मेरे आ तुरै फिर है कोई फिक्र क्योंकि उन्होंने पता कि सानू किसी ने कुछ नहीं कहना रोज का काम है इन्हों का एक रेस्टोरेंट जिसे बह के तीन अपना लंच कर सकते हैं बीयर बूर इंजॉय कर सकते हैं तो ये पिछले पास है क्या थिएटर आप चलिए हम उधरले पास थिएटर जरा कि स्ट
स्टेज बनाई हुई सी एंशियंट टाइम की पुराने टाइम की है ना बनाई हुई सी तो उत्थे परफॉर्म करते थे और रस्ता उत्ते भी जाता मेरे ख्याल खोलिया होया उ जाके देखिए रस्ता मैं तो लगता उत्ते जाना चाहिए जो रस्ता खोलिया तो जाके देख लें की है उत्ते रेनोवेशन का काम चल रहा वाओ आ सी थिएटर आ देखो थिएटर के बच्चे खड़े हैं इतने सारी ऑडियंस बैठती थी उसके सामने जड़ा सीगा स्टेज और सामने स्टेज हैगा और विचकार जो पानी कटिया हुआ सीगा वधिया माहौल सीगा उस टाइम का इतने भी मगर बैठे है और बच्चे का ग्रुप आया हुआ घूमन फिरन वास्ते माहौल ही होर कुछ बनया फिर इतना वधिया स्टैचू सारे पास स्टैचू बनाए हुए है जो बंद किया हुआ पुल फुला कलर देखो कि प्यारा इस तरह लगता जिदा पिंड वाला टोबा हों जो इतों के लोकल लोग ने नज़ारे लेंगे वो इतने आने चिल करने वास्ते फ्री टाइम इंजॉय करने वास्ते अज वैसे धुप घट है नहीं तो लोग इतने इतें ही आके बैठे रेंगे सन बाथ लेंदे रेंगे पिकनिक वगैरह करनी है बर्थडे पार्टी सैलीब्रेट करनी है तो पर उदा इतने पब्लिक प्लेस के उत्ते पोलन का एक रूल है पब्लिक प्लेस के उत्ते जी अलकोहल जी अलाउड नहीं है इधर आप ऑलरेडी आ गए आप चलते इधर तो जाके देखते हैं फिर हम कि कुछ ना कुछ आप चलते सामने क्योंकि इधरों ऑलरेडी आप जा रहे हैं कुछ हिस्से जोड़े पार्क के इदा दे जिदा लगता कि बंदा जंगल ही आ गया हों लगता जिदा जंगल से बंदा घूम रहा होना क्योंकि तुम आप सोचो ना 76 एकड़ के जोड़ा फैलिया हुआ तो तुर फिर के तो इन्ना देखा भी नहीं जाता 76 एकड़ तुरना फिरना वैसे ही सह चढ़ जाता बाकी कोई नहीं कोशिश करते हैं जितों तक पहुँचा जाता क्योंकि कुछ स्कूल्स के प्रोग्राम जोड़े आदा के भी होंगे कि वो स्पैशली बच्चों इतने लैके आते हैं क्योंकि इतने प्लांट्स की जड़ी है बहुत सारी वैरायटी आ तो उन्होंने जोड़े वो लैके इतने आते हैं ठीक है ना बच्चों दिखाने वास्ते ताकि उन्होंने पहचान हो सके क्योंकि आ देखो ऑलमोस्ट एक जंगल की तरह ही लगता बंदा कि बंदा जंगल च घूमता है फोटो क्लिक करके पाई हो गए मैं जंगल चाहते मैं लगता उदा ही नहीं किसी को पता लगना कि जंगल जाके पार्क के बच्चे और नैचुरल जी ग्रोथ है वो इन्हों हो रही है इधर इधर भी सारा पार्क ही पार्क दिखता है जिते तक निगाह जाती सारे पास पार्क ही इधर भी बड़ा बड़ा यार इन्ना पर कले बंदे तो नहीं घूमया जाना बाकी एक मैं तुम्हें दसिया एक चाइनीज जी बिल्डिंग बनाई हुई है इतने जिमें चाइना दिल्डिंगा होंगे तो बट वो मिल नहीं रही वो देखते हैं कितने मेरे ख्याल शायद उधर आ उधर जाके देखते हैं शेर का मूँह बड़ा लगा जी हथा
भी इन्हों का पुराना पता नहीं कि ये देखे दे स्टैचू लाए हैं बड़ी तगड़ी हिस्ट्री चक्की फिरते पतंदर ये भी आखो घट की कर दी है लुक की है शर्म आती उन्होंने फाइनल आप लभ ही गया जी चाइनीज वाली लोकेशन अभी सियाने कहते कहते लभ्या तो रब भी लभ लग लभ जाता तो आप लोकेशन लभ सकते लभ गई है जिमें जिमें स्कूलों की छुट्टी का टाइम हो रहा तो जनता भजी आँदी है इधर न हम मकसद उस टाइम इन्होंने उ पता नहीं चाइनीज टाइप क्यों बनाया बट ये है कि जो इसकी हिस्ट्री में देखी है कि इतने लैंग्वेज सिखाते थे इतने भी छोटा जहा पाउंड बनाया हुआ जोड़ा कि इस टाइम गंदा होया पाया क्योंकि रेनोवेशन का काम चल रहा इधर उदो इत जे राज अगे मुंडे ला लो चेले ला लो दोस्त ला लो है ना उन्होंने मतलब इतने लैंग्वेज सिखाते थे सिक्ख्या देंगे सी लैंग्वेज किसी भी तरह की तो करके बनाया उदो हम पर बंद पे क्योंकि रेनोवेशन का काम चल रहा छोटी छोटी चीजा बहुत वधिया जड़िया बनाई हुई चढ़ के जी तो तो मित्रों सीगा अज का अपना ब्लॉग अज की ब्लॉग की आप एंडिंग करते हैं इतें ही मिलते हैं जल्दी एक नवे वीडियो के नाल तो तुम अपना हाथ पैर नहीं हिला कोई भी ठीक है ना और चैनल में सबसक्राइब तो बिल्कुल नहीं करना क्योंकि तुम वैसे भी नहीं करते तो हम देखते दे हैं नैक्सट वीडियो कितों की आँदी है तुर तुर के यार हालत खराब हो गई है हम फिलहाल तो पहला कुछ कितने बैठते हैं लंच करते हैं तो फिर घर में चलते हैं क्योंकि दोपहर हो गई और धुप बहुत तिखी पै रही है तो जुड़े रहो नैक्सट वीडियो के लिए तो बाकी गल्ला मजाक दियाँ वीडियो चंगी लगी तो चैनल में सबसक्राइब कर दौ तो वीडियो में लाइक कर दौ जल्दी मिलते हैं नैक्सट वीडियो के बाय बाय टेक केयर बाबा चढ़ती कला रखे मिलते हैं।